Hello everyone, welcome to Excel Learning. I am Abhishek Sao, your English teacher, and today we will continue the second part of advice to youth. If you have not watched the first part, then please go and watch so that it would be very easy for you to understand the second part. The link has been given in the description box. Okay, so what we have got in the first part, like the narrator Mark Twain was told to say something. It's a kind of public speaking, and he was thinking what to say to the youth, to the young people. So he was informed that it would be something didactic, instructive, and something in the nature of good advice. So at that particular point of time, he thought that he had kept many things in his mind that he wanted to tell the youth. So now it was the opportunity for him to deliver his message. And actually वो हम लोगों को youth को, young generation को कुछ अच्छा message दे रहा है, लेकिन वो सब message वो एक sarcasm में दे रहा है, एक paradox के फॉर्म में दे रहा है, ताकि वो लाइक काइंड ऑफ इट्स नॉट बाबा जी का प्रवचन कि नहीं आपको ये नहीं करना चाहिए, आपको वो नहीं करना चाहिए, यू शुड डू दिस, यू शुड नॉट डू दैट. इस तरह का अगर हम लोग बहुत बोरिंग काइंड ऑफ स्पीच सुनेंगे तो डेफिनेटली हम लोग बोर हो जाएंगे. तो वो चाहते थे कि यूथ को ऐसे कुछ मैसेज देना, और वो भी फनी वे में, ताकि यंग जनरेशन जो है वो सुने. उनमें से पहला है टू बी ओबेडियंट. ही हैज क्लियरली टोल्ड you must obey your parents when they are present. Why? Because when they are present, and if you are not obeying them, they will make you to do so. तो बेहतर यही होगा कि आप लोग पहले से ही उनको उनकी बात सुनो, and it would be the best policy in the long run. Next, to be respectful. You should be very respectful to everyone, to any superior, to any stranger. And in case this particular point of time, he has given an example. If someone offends you, so please don't spread any violence. You just wait for your turn, and when you get the chance, when you get the opportunity, just take a brick and throw at him. Why? Because we should take our revenge in a civilized way. Why? Because dynamite is basically used by low and unrefined, that means by the people, those who have cheap mentality and those who are uneducated. So actually he's trying to make the point, we should not take the shelter of violence. Okay, and next, good habits. That it's an old proverb that go to bed early and wake up early, but it would be best if you can get up with a lark. But आपको क्या करना होगा कि लार्क जो है, लार्क को ट्रेनिंग देना होगा कि लार्क भाई आप 10 बजे उठो, आप 11 बजे उठो, तो कि आप सबको बोल पाओ कि नहीं मैं लार्क के साथ उठता हूं, और आपका रेपुटेशन जो है सबके नजर में आप अच्छे रहो, क्योंकि लोग यही समझेंगे कि देखो ये बंदा जो है ये लार्क के साथ उठता है. नेक्स्ट, अबाउट टेलिंग लाई. और अबाउट टेलिंग लाई का जो कंटेक्स्ट है वो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे. यहाँ पे ऑथर जो है, ऑथर क्लियर कट बोल रहे हैं कि यू शुड बी ट्रेन्ड, यू मस्ट बी ट्रेन्ड. ओके, आपको ऐसा झूठ बोलना चाहिए ताकि सालों साल तक टिके, सालों साल तक टिके, और उसके लिए आपको ट्रेनिंग लेना होगा. ठीक है, क्योंकि कॉन्फिडेंस, एलिगेंस एंड प्रिसिशन विच वन कैन मेक द अकॉम्प्लिशमेंट ग्रेसफुल एंड प्रॉफिटेबल. और आप जब झूठ बोलोगे तो आपको क्या होगा, बहुत अटेंटिव रहना होगा, क्योंकि फर्स्ट वीडियो में मैंने ऑलरेडी एक एग्जाम्पल दिया है कि आप एक झूठ बोल रहे हो और उस झूठ को सच बनाने के लिए, ढकने के लिए आप और एक झूठ बोल रहे हो. इस तरह से क्या होगा, आप फंस जाओगे, और अगर आप फंस जाओगे, अगर आप पकड़े जाओगे, तो डेफिनेटली लोग यही बोलेंगे कि देखो यार वो लड़का झूठ बोलता है, वो लड़की झूठ बोलती है, तो आपका रेपुटेशन जो है वो खराब होगा. आज हम लोग पेज नंबर 18 में लास्ट जो दो लाइन है वहां से कंटिन्यू करेंगे. यहाँ पे एक्चुअली पोएट ने, ऑथर ने, सॉरी, एक्चुअली यहाँ पे स्पीकर ने डायरेक्ट कहा है कि The monument is made of hardy material, but the lie it tells will outlast it a million of years. कि बोस्टन में जो स्टैचू है, वो स्टैचू जो आप लोग अभी पिक्चर में देख रहे हो, ये जो स्टैचू है, ये स्टैचू एक्चुअली किस चीज से बना है, ये स्टैचू एक्चुअली बना है हार्डी मेटेरियल से, ये बहुत दिन तक टिकेगा. लेकिन ये स्टैचू जो झूठ बोल रहा है, वो सालों साल, वो उससे भी ज्यादा मिलियंस ऑफ ईयर वो टिकेगा. तो एक्चुअली वो क्या बोल रहा है कि ऑकवर्ड फीबल लीकी लाई इज अ थिंग विच यू ऑट टू मेक इट योर सेल्फ योर अनसीजिंग स्टडी टू अवॉइड. सच अ लाई इज दैट हैज नो मोर रियल परमानेंस देन एन एवरेज ट्रूथ. ये आपको अवॉइड करना होगा. कैसा झूठ आपको अवॉइड करना होगा, जो ऑकवर्ड है,
फीबल है और लीकी लाई है. ओके, लीकी समथिंग समथिंग यू नो लाइक काइंड ऑफ समथिंग विच हैज लॉट ऑफ लूप होल्स. तो ऐसा झूठ आपको नहीं बोलना चाहिए क्योंकि ऐसा झूठ का कोई परमानेंस नहीं रहता है. ठीक है, और उन्होंने ये भी कहा है कि अ फीबल स्टूपिड एंड preposterous lie will not live 2 years. तो इस तरह का झूठ जो feeble होगा, जो stupid होगा, वो दो साल तक भी वो झूठ नहीं टिकेगा. तो ऐसा झूठ बोल के फायदा क्या जो दो साल तक भी नहीं टिके. Except it be a slander upon somebody. लेकिन वो इस दायरे में काम नहीं करता है कि आप किसी को slander कर रहे हो. Slander means आप किसी को defame कर रहे हो. That means you are telling some lie about somebody. Why? Because you simply wants to turn him or her डाउन. उनका रेप्यूटेशन जो है आप उसे खराब करना चाहते हो. ठीक है, और लास्ट लाइन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. अ फाइनल वर्ड बिगिन योर प्रैक्टिस ऑफ दिस ग्रेशियस एंड ब्यूटीफुल आर्ट. यहां से क्वेश्चन आ सकता है कि झूठ को ग्रेशियस और ब्यूटीफुल आर्ट क्यों क्या कहा गया है. ओके, सो ये जो ग्रेशियस एंड ब्यूटीफुल आर्ट है इसे हम लोगों को एकदम बचपन से सीखना होगा, अर्ली एज से हम लोगों को सीखना होगा. और यहां पे थोड़ा दुख भी जाहिर किया है स्पीकर ने. इफ आई हैड बिगन अर्ली, अगर मैं एकदम बचपन से ये सीखता, आई कुड हैव लर्नड हाउ, तो मैं ये सीख पाता कि झूठ कैसे कहा जाता है. सो एक्चुअली ही इज ट्राइंग टू एम्फसाइज द पॉइंट दैट वी शुड नॉट लाई, एंड इफ यू आर लाइंग then you must be trained, okay, which supposed to be very rigorous. तो इसीलिए बेहतर यही होगा कि आप लोग सच ही बोलो, आप झूठ मत बोलो. तो इसी इस सिंपल मैसेज को देखो जो स्पीकर है बहुत ही राउंड अबाउट वे में, बहुत ही फनी वे में हम लोगों के सामने पेश किया है, ताकि ये हम लोग को सुनने में भी अच्छा लगे और इसके बारे में हम लोग सोचे. ओके, अब सेकेंड जो पैराग्राफ है यहाँ पे उन्होंने सिंपली कहा है नेवर हैंडल फायर आर्म्स केयरलेसली. दैट मीन्स वी शुड अवॉइड वायलेंस. हम लोगों को वायलेंस यू नहीं करना चाहिए, वायलेंस अबाउट अवॉइड करना चाहिए. और इस थॉट को एस्टैब्लिश करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए ही हैज गिवन एन एग्जाम्पल ऑफ अ ऑफ एन ओल्ड लेडी. ओके, वो अपना समर बिता रहे थे जिस फार्म हाउस में, वहां पे नेक्स्ट टू हिज फार्म हाउस अ लेडी वॉज देयर. द लेडी वॉज ओल्ड एंड ग्रे एंड स्वीट एंड वन ऑफ द लवलीएस्ट स्पिरिट्स इन द लैंड. तो वन डे वॉट हैपन, शी वॉज वर्किंग, वो काम कर रहे थे. ठीक है, शी वॉज वर्किंग एंड हर ग्रैंड सन केम विथ एन अनलोडेड ओल्ड रस्टी बैटर्ड गन. एक पुराना गन लेके उनका ग्रैंडसन आया जो कि अनलोडेड था, और वो देख के जो ग्रैंडमा है वो डर गई, वो इधर उधर भागने लगी. और जब दरवाजे के सामने आई तो उनका जो ग्रैंडसन था ही जस्ट एम्ड द गन राइट हियर ऑफ हिज ग्रैंडमा. ओके, एंड ही पुल्ड द ट्रिगर and they thought that the gun was unloaded, and fortunately the gun was unloaded. Fortunately wo jo gun tha wo unloaded tha. To ab aisa bhi ho sakta hai ki wo gun loaded hai, to definitely jo grandma hai wo nahi zinda rehti. So actually he is trying to emphasize the point that we should avoid violence and we should not use any kind of firearms. हम लोगों को इनसे बहुत दूर रहना होगा. एक्चुअली यहाँ पे एक कंटेक्स्ट, यूएसए का एक कंटेक्स्ट भी यहाँ पे यूज किया गया है, क्योंकि यूएसए में एक्चुअली लाइसेंस वगैरह, गन्स वगैरह, दीज आर वेरी अवेलेबल. ओके, यू कैन इजीली टेक अ गन. और ऐसे रिपोर्ट भी आता है कि स्कूल में कोई बच्चा चला गया है गन लेकर और किसी को उन्होंने शूट कर दिया है. सो दीज आर वेरी अवेलेबल इन यूएसए. बट हियर एक्चुअली द ऑथर इज ट्राइंग टू मेक द पॉइंट वी शुड नॉट टेक एनी गन, वी शुड ऑलवेज अवॉइड दिस काइंड ऑफ फायर आर्म्स. वो अनलोडेड हो तब भी, क्योंकि कभी भी कहीं भी इससे कोई दुर्घटना हो सकता है. अब उन्होंने ये कहा कि सो देयर वॉज नॉट एनी हार्म डन. तो अब वहां पे कुछ हार्म नहीं हुआ. इट इज द ओनली केस ऑफ दैट काइंड एवर हर्ड, आई एवर हर्ड ऑफ. तो ऐसा केस बस एक ही है जो मैंने सुना. बिकॉज दैट मीन्स इन मोस्ट ऑफ द केसेस द हार्म वॉज डन. सो एक्चुअली ही इज ट्राइंग टू मेक द पॉइंट दैट वी शुड नॉट इवन मेडल विथ
एनी अनलोडेड गन, क्योंकि अगर किसी का निशाना अच्छा भी नहीं रहा तो कुछ ना कुछ हो सकता है, कोई दुर्घटना घट सकता है, ठीक है। और उन्होंने ये भी कहा कि इसको मतलब इस कंटेक्स्ट को, इस मैटर को समझाने के लिए एक सरकास्टिक वर्ड में उन्होंने एक एग्जाम्पल भी दिया है, बैटल ऑफ वाटरलू का, विच वॉज फॉट इन द ईयर ऑफ 1815 और जिनमें नेपोलियन का हार हुआ था। कि देखो अगर नेपोलियन का जो हार हुआ था, अगर बैटल ऑफ वाटरलू में अगर ऐसा कोई होता कि एक आर्मी होता जिसके हाथ में ऐसा गन रहता, ठीक है, और दूसरे तरफ अगर फीमेल्स रहती तो इसमें क्या होता, बहुत प्रॉब्लम हो जाता, ठीक है। So what is actually he trying to say? Actually he is trying to say that firearms जो है ये हम लोग को नहीं लेना चाहिए, firearms जो है ये हम लोग को use नहीं करना चाहिए, ताकि वो loaded हो या unloaded हो वो अलग बात है। Even we should not take up any kind of firearms. So actually he is trying to say that we should not spread violence. Okay, हम लोग को violence जो है वो spread नहीं करना चाहिए। इसे सिंपल मैसेज को वो बहुत राउंड अबाउट वे में, फनी वे में बता रहे। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज अबाउट रीडिंग बुक। ही हैज सिंपली सेड दैट देयर आर मेनी शॉर्ट ऑफ बुक्स बट गुड वंस आर द शॉर्ट फॉर द यंग टू रीड। सो मेनी बुक्स आर देयर बट यंग जनरेशन शुड रीड द गुड बुक्स। रिमेंबर दैट they are great and inestimable and unspeakable means of improvement. Therefore, be careful in your selection. तो आप जब book select करोगे पढ़ने के लिए तो आप बहुत selective रहना, आप बहुत choosy रहना, आप बहुत careful रहना। और इसमें तीन चार books का नाम भी उन्होंने बताया कि we should read books kind of like you know Robertson's Sermon, Baxter's Saints Rest and The Innocent Abroad. The Innocent Abroad, this is a travelogue written by Mark Twain himself. So he has promoted few books, he has advertised few books, he has endorsed few books, and he has simply said that young generation should read this kind of books to improve themselves, to improve their knowledge, to improve their thought process and everything. Okay, because aap jitna zyada book padhoge aapka knowledge utna zyada badhega. तो आप हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों को अच्छा बुक पढ़ना होगा, हम लोगों को गुड बुक्स पढ़ना होगा, जो कि हम लोगों को इम्प्रूव करने में, सेल्फ इंप्रूवमेंट में जो हम लोगों को सहायता करे। नाउ द फाइनल स्टैंजा इज वेरी इंपॉर्टेंट वेयर ही हैज सेड अबाउट बिल्डिंग स्ट्रांग पर्सनैलिटी एंड स्ट्रांग कैरेक्टर्स। ओके, ही हैज सेड बट आई हैव सेड इनफ। आई होप यू विल ट्रेजर अप द इंस्ट्रक्शंस व्हिच आई हैव गिवन यू। तो मैंने बहुत कुछ कह दिया, बहुत कुछ बोल दिया, और मैं आशा करता हूं कि आप लोग सब इंफॉर्मेशन, सब एडवाइस जो है आप ट्रेजर अप करके रखोगे। एंड मेक देम अ गाइड टू योर फिट एंड अ लाइट टू योर अंडरस्टैंडिंग। दैट मींस यू वुड हैव अ क्लियर अंडरस्टैंडिंग। द एडवाइस दैट आई हैव गिवन यू, यू मस्ट हैव अ क्लियर अंडरस्टैंडिंग अबाउट दैट। बिल्ड योर कैरेक्टर व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट दिस पार्ट। बिल्ड योर कैरेक्टर थॉटफुली एंड painstakingly upon these precepts. That means precepts means rules and regulations. So follow all the rules and regulations and build a strong character. And by and same time when you have got it built, jab aapka ye aisa characteristics, ek strong characteristics jab aap build kar loge, you will be surprised and gratified to see. Aap achambit ho jaoge, aap surprised reh jaoge ye dekhne mein, to see how nicely and sharply it resembles everybody else's. Ki aap कैरेक्टरिस्टिक्स भी जो है वो दूसरों के तरह है। सो एक्चुअली थ्रू द लास्ट स्टैंजा ही हैज सिंपली एडवाइज्ड द यंग जनरेशन टू बिल्ड अ ग्रेट एंड यू नो लाइक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टरिस्टिक्स। वी शुड हेल्प देम टू बिल्ड अ ग्रेट एंड शाइनिंग फ्यूचर। So that's all about advice to youth. I hope you have liked the video. So please press the like button and share the video with your friends. And please don't forget to subscribe to the channel. And please press the bell icon so that you never miss a single update. Milte hain next video mein, next chapter ke saath. Tab tak ke liye, tata, bye bye, see you and Jai Hind.